अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख सकते हैं बेटनीसोल टैबलेट शॉट थी, ये अब आ चुकी है। वेंटोलिन सिरप भी शॉट था, ये भी आ चुका है। राइजिक इंस्टा साशा जो कि शॉट था पिछले दिनों, ये भी हमारे पास स्टॉक आ चुका है और इसका जो नया रेट है 244 इसका नया रेट है। ये स्टॉक हमारे पास मौजूद है। लाइलैक सिरप भी शॉट था और तकरीबन शॉट आइटम अल्हम्दुलिल्लाह आ चुके हैं। और जिसको भी ये चाहिए हो, ये राइजिक इंस्टा साशे हो गए और बेटनीसोल टैबलेट हो गई, ये मोहसिन मेडिकल स्टोर पे ये जो है अवेलेबल हैं। ओके जी, शुक्रिया।